तीन सखाओं विमल, सुमित और अर्जुन की कहानी हम आपको सुनाने जा रहे हैं। एक सुंदर सुबह ये तीनों एक बाग में खुद को पाते हैं जो कुछ अलग ही था। ये बाग जैसा तैसा लग रहा था, वास्तव में जादुई था। पेड़, पौधे और वन्य जीव सभी जादुई थे और बोल सकते थे। जब तीनों दोस्त बाग में पहली बार प्रवेश किए थे, वे चौंक गए थे। वे हरे भरे पेड़ों से बातें करने लगे, फूलों के साथ नृत्य करने लगे और पशु पक्षियों से मित्रता करने लगे। जैसे ही वे इस नई दुनिया का हिस्सा बने, उन्हें जादुई बाग के रहस्यों का पता चलने लगा। शुरुआती आश्चर्य जल्दी ही अंतर्द्वंद में बदल गया जब वे समझे कि बाग की जादुई प्रकृति का मूल्य चुकाना होगा। घनीभूत ध्रुवीकरण और प्रकृति के खिलाफ क्रूरताओं से लड़ने के लिए तीनों दोस्तों ने मिलकर काम करना शुरू कर दिया।